अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं फिर आपके लिए एक नई वीडियो लेकर हाजिर हूँ। आज मैं आपको बताने वाला हूँ जिन लोगों के शू लेसिस बार बार खुल जाते हैं या वो बच्चे जो भाग दौड़ करते हैं तो उनके शू लेसिस खुल जाते हैं और पेरेंट्स बांध बांध कर थक जाते हैं, तो उनके लिए मैं एक हल लेकर आया हूँ। इस मसले का बहुत ही सादा सा और बहुत ही सस्ता सा हल है। आप इस चीज़ को परचेज करें और हमेशा के लिए इस प्रॉब्लम से जान छुड़ाएं। वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, लोगों तक भी शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।